हाय एवरीवन, सीसेट 2023 के सॉल्यूशन सीरीज में आज हम आरसी के और कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। मैंने नंबर सिस्टम के सारे क्वेश्चन कवर कर लिए हैं और पैरेलली मैं बाकी के जो बचा हुआ रीजनिंग और रेस्ट ऑफ द पार्ट है वो भी कवर कर रहा हूँ। सो इफ यू आर नॉट सब्सक्राइब टू चैनल, सब्सक्राइब इट सो दैट यू कैन गेट दोज वीडियोज। तो लेट अस स्टार्ट विद सम ऑफ द आरसी पैसेजेस टुडे। दिस इज एग्जैक्टली द फर्स्ट क्वेश्चन। आई हैव ऑलरेडी रिलीज्ड कपल ऑफ वीडियोज फॉर मोस्ट कन्फ्यूजिंग पैसेजेस and have discussed those passages in detail and what and where the confusion can be caused and how to think about it. So if you're not watched those video, you can watch those also. And now I'm going to go sequentially from first question. We often hear about conflicts among different states in India over river waters. So river water ke conflict ke bare mein hai. Of the 20 major river systems, 14 are already water stressed. Jahan pe 20 mein se 14 रिवर सिस्टम्स जो है वहाँ पे वाटर का प्रॉब्लम है एंड 70% ऑफ द पॉपुलेशन लिव्स इन अ वाटर स्ट्रेस रीजन, अ थर्ड ऑफ होम लिव इन अ वाटर स्केयर्स एरियाज। तो वाटर स्ट्रेस मतलब जहाँ पे पानी कम है, वाटर स्केयर्स मतलब बिल्कुल ही नहीं है, मतलब ऑलमोस्ट नहीं है। ओके तो ये जो 75% वाटर स्ट्रेस में है उसमें से जो 1/3 है वो ऑलमोस्ट नो वाटर एरिया में रह रही है। Climate change, the demands of rising population and need for agriculture to keep pace and increase rate of urbanization and industrialization will exacerbate water stress. तो क्या क्या reason है कि water का stress बढ़ जाएगा? Climate change है, rising population की demand है, खेती की requirement है और increase rate मतलब बढ़ा हुआ urbanization और industrialization है। So these are some of the reasons which will increase the water stress. According to Constitution of India, water is a state subject. I'm sure that all of you know this, and not that of a union. मतलब center का role नहीं है, ये state का responsibility है, except for the regulation of interstate rivers. Obviously, you know, lot of big rivers are interstate. तो उसके जो dispute होंगे वो union solve करेगा, but otherwise it is a state matter. Key to ensuring balance between competing demands of various stakeholders. के competing demands of various stakeholders, उसका balance रखने के लिए that key is a basin-based approach to allocate water amongst constituent regions and state. तो basin-based approach होना चाहिए water को allocate करने का। Allocating fair share of water to them requires assessment. तो एक assessment होना चाहिए based on objective criteria such as specificities of the river basin, size of the dependent population, existing water use and demand, efficiency of use, projected future use, etc., etc., while ensuring the environmental needs of the river and aquifers. So, basically, इसमें बताया गया है कि एक fair share allocation होना चाहिए, उसके लिए एक assessment का जरूरत है, और फिर उसके क्या-क्या criterias होने चाहिए, वो last 3-4 line में दिए गए हैं कि वो assessment कौन-से base पे हो सकता है, एक basin-based approach होना चाहिए। तो इसमें कई सारी बातें हैं कि क्या होना चाहिए लिखा हुआ है। चलो, let us see the question. Which of the following statement best reflects the most rational, practical and immediate action required to ensure fair, equitable allocation of water to different stakeholders? तो एक equitable allocation of water के लिए एक immediate, rational और practical action क्या किया जा सकता है? That is the question. Okay? A national pragmatic legal policy framework for water allocation should be made. तो यहाँ पे तो बोल रहा है कि एक असेसमेंट होना चाहिए एक बेसिन बेस्ड अप्रोच के लिए, मतलब उसका कैसे अप्रोच होना चाहिए बेसिन बेस्ड उसको करने के लिए, और अलोकेशन ऑफ फेयर शेयर ऑफ वाटर करने के लिए एक असेसमेंट होना चाहिए। ओके सो ये असेसमेंट के ऊपर एक पॉलिसी बनाया जा सकता है, राइट? सो एक नेशनल लीगल पॉलिसी फ्रेमवर्क हो सकता है जिसके बेस पे एक गाइडलाइन दी जाए, एक प्रोटोकॉल बनाया जाए कि किस तरह से ये अलोकेशन होगा, लेकिन उसको फेयर बनाने के लिए कुछ असेसमेंट की जरूरत है ताकि किसी पे भी इनजस्टिस ना हो। सो आई थिंक दिस इज वन ऑप्शन विच वी शुड कीप यू नो इन आवर लिस्ट। ऑल आवर सिस्टम्स ऑफ द ऑल रिवर सिस्टम्स ऑफ द कंट्री शुड बी लिंक्ड एंड ह्यूज एक्वीफर्स क्रिएटेड। तो रिवर सिस्टम और एक्वीफर्स ये सोल्यूशन है ये तो पता नहीं, सोल्यूशन निकालने के लिए क्या करना चाहिए उसके लिए असेसमेंट की जरूरत है। Water channels between regions of the water surplus and regions of water deficit should be created. ये भी एक direct action है, लेकिन क्या ये action solve करेगा नहीं करेगा, basin related, basin based solution बनाएगा नहीं बनाएगा, किस तरह से बनाएगा कुछ भी पता नहीं है। और ऐसा paragraph direct solution recommend नहीं कर रहा है,
टू मिटिगेट वाटर क्राइसिस वाटर डिमांड ऑफ द सेक्टर सच एज एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्री शुड बी रिड्यूस्ड, ऐसा तो उन्होंने बताया नहीं। उसने बताया कि ये डिमांड्स है, इसको हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और उसको बैलेंस करने के लिए हमको एक अच्छी तरह से पॉलिसी, अच्छी तरह से असेसमेंट करके एक अप्रोच बनाना पड़ेगा, राइट। सो ये जो तीन ऑप्शंस है इसमें से कोई भी ऑप्शन कंक्लूड नहीं किया जा सकता कि इस पैराग्राफ के ऊपर हम डिड्यूस कर सके, राइट। सो आंसर टू दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन ए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मोर देन हाफ ऑफ द इंडियन वुमेन एंड ऑलमोस्ट क्वार्टर ऑफ इंडियन मेन ऑफ वर्किंग एज सफर फ्रॉम एनीमिया। एनीमिया मतलब वीकनेस, राइट, माल न्यूट्रिशन से जो होता है। अकॉर्डिंग टू स्टडीज दे आर एनीवेयर बिटवीन 5 to 15% लेस प्रोडक्टिव दैन दे कुड बी एज अ रिजल्ट देयर ऑफ। मतलब उनका 5 to 15% से प्रोडक्टिविटी कम हो जाता है बिकॉज ऑफ द एनीमिया और द इनहेरेंट वीकनेस दैट देयर बॉडीज हैव। इंडिया ऑल्सो हैज द लार्जेस्ट ट्यूबरकुलोसिस बर्डन इन द वर्ल्ड। टीबी बहुत ज्यादा है इंडिया में, कॉस्टिंग 170 million वर्क डेज टू द कंट्री एनुअली। 170 million, 17 crore दिन का लॉस होता है हर साल इंडिया को बिकॉज ऑफ द टीबी पेशेंट्स और देयर एबसेंस फ्रॉम द वर्क और लेस प्रोडक्टिविटी। बट वॉट इज जस्ट एज इम्पॉर्टेंट एज लॉस प्रोडक्टिविटी इज द लॉस पोटेंशियल फॉर द इन द फ्यूचर। मतलब आज तो प्रोडक्टिविटी जा रहा है लेकिन अगर ऐसे ही चलता रहा तो फ्यूचर का अपना पोटेंशियल का जो लॉस होगा वो ज़्यादा हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, और रादर उतना ही इम्पोर्टेंट है, जस्ट एज इम्पॉर्टेंट मतलब उतना ही इम्पोर्टेंट है। इट इज़ बिकमिंग इंक्रीजिंगली क्लियर दैट ऑन मेनी मेजर्स ऑफ कॉग्निटिव एबिलिटी, कॉग्निटिव मतलब अपने दिमाग की समझने की क्षमता, माल न्यूरिश्ड इंडियन चिल्ड्रेन परफॉर्म 2 or 3 times वर्स देन देयर एडेक्वेटली नोरिश्ड पीयर्स। ये तो क्लियर होता जा रहा है कि अपने समझने की क्षमता, अपने बुद्धि की काम करने की क्षमता में जो बच्चों का माल न्यूट्रिशन हो रहा है, जिनको एनीमिया हो सकता है या हुआ हुआ है, उनका जो परफॉर्मेंस है वो 2 से 3 गुना ज़्यादा वर्स्ट है नॉर्मल चिल्ड्रंस के जिनका न्यूरिशमेंट अच्छा हुआ है। फॉर एन इकोनॉमी दैट विल बी मोर डिपेंडेंट। और ये चिल्ड्रन के बारे में क्यों बात है, क्योंकि अपना फ्यूचर चिल्ड्रेन ही है, राइट। आगे का जो जनरेशन है द प्रोडक्टिव वर्कफोर्स ऑफ इंडिया विल बी द टूडेज चिल्ड्रेन, सो वी शुड फोकस ऑन देयर हेल्थ एंड देयर न्यूट्रिशन, एंड वेन यू थिंक अबाउट द फ्यूचर यू हैव टू थिंक अबाउट द चिल्ड्रेन। सो आगे क्या बोलता है, फॉर एन इकोनॉमी दैट विल बी मोर डिपेंडेंट ऑन हाईली स्किल्ड वर्कर्स दिस पोजेस अ सिग्निफिकेंट चैलेंज, क्योंकि इतने सारे बच्चे माल न्यूट्रिशन में रह रहे, एंड इट इज़ वन दैट रियली शुड बी एड्रेस्ड गिवन इंडियाज डेमोग्राफिक आउटलुक, राइट। सो फ्यूचर के हिसाब से चिल्ड्रेन का नोरिशमेंट और उनका कॉग्निटिव एबिलिटी पे जो इम्पैक्ट हो रहा है उसको नलीफाई करना, उसको मिटिगेट करना, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो देखते हैं क्वेश्चन क्या है। विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स बेस्ट रिफ्लेक्ट्स वॉट इज इम्प्लाइड बाय द पैसेज। इम्प्लाइड बाय द पैसेज मतलब क्या बोलना चाह रहा है उसका, डायरेक्टली शायद बताया नहीं होगा लेकिन कहना क्या चाह रहा है, दैट इज द क्वेश्चन। एजुकेशन सिस्टम मस्ट बी स्ट्रेंथन्ड इन रूरल एरियाज, ना ही इसमें रूरल एरिया की बात की है ना ही एजुकेशन की बात की है, तो दिस इज आउट ऑफ क्वेश्चन। लार्ज स्केल एंड इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन ऑफ स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम इज द नीड ऑफ द आवर, तो इसमें ये नहीं कह रहा है, तो ये तो बोल रहा है कि हमको स्किल्ड वर्क फोर्स चाहिए। समवेयर दे हैव यूज्ड द वर्ड स्किल हियर, यहाँ पे हाईली स्किल्ड वर्कर्स, राइट, कि इंडिया विल बी मोर डिपेंडेंट ऑन हाईली स्किल्ड वर्कर्स, लेकिन दिस पैराग्राफ इज नॉट अबाउट स्किल डेवलपमेंट, इट इज अबाउट इंटर रिलेशन बिटवीन हेल्थ एंड द कॉग्निटिव एबिलिटी और एबिलिटी टू लर्न, एबिलिटी टू परफॉर्म, उसके बारे में है। तो इसलिए स्किल डेवलपमेंट करना चाहिए ऐसा ये नहीं कह रहा है, फोकस हेल्थ पे देना चाहिए ये कह रहा है। फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट हेल्थ एंड न्यूट्रिशन ऑफ ओनली स्किल्ड वर्कर्स नीड स्पेशल अटेंशन, ये तो बिल्कुल भी नहीं कह रहा है, करेक्ट। ओनली स्किल्ड की बात ही नहीं कर रहा है वो, तो इनफैक्ट बोल रहा है कि सबके ऊपर ध्यान देना चाहिए, चिल्ड्रन पे ज़्यादातर खास ध्यान देना चाहिए। लास्ट क्या है, फॉर रैपिड इकोनॉमिक ग्रोथ एज एनवाइसेस्ड बाय अस अटेंशन शुड बी पेड टू हेल्थ एंड न्यूट्रिशन ऑफ द पीपल। ये देखो ये पीपल एक जनरल है, सबके ही हेल्थ पे देना जरूरी है। क्यों? क्योंकि आज का जो काम करने वाला वर्कफोर्स है उसकी प्रोडक्टिविटी 5 to 15% से कम होती हुई है या हो सकती है बिकॉज ऑफ द एनीमिया। सेकेंडली जो अपना फ्यूचर जनरेशन है चिल्ड्रेन, उनका भी कॉग्निटिव एबिलिटी ठीक तरह से डेवलप होना चाहिए, तब जाके वो फिर आगे इनोवेशन कर सकेंगे, राइट, या अपने देश को स्ट्रांग कर सकेंगे। सो ऑब्वियसली इट इज़ अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑप्शन नंबर डी,
आई होप यू हैव अंडरस्टूड व्हाई इट इज ऑप्शन डी. सो आई एम एक्चुअली ब्रेकिंग दिस एंड यू नो डूइंग इट स्लो बिकॉज आई वॉन्ट टू रियली रियली ब्रेक डाउन एंड डिस्कस द कंसेप्ट इन द पैसेज एंड द वेरियस वर्ड्स एंड ऑल्सो हाउ वी कैन लॉजिकली कंक्लूड द एंसर टू दिस क्वेश्चन और दीज क्वेश्चन. प्लीज वॉच दिस वीडियो, दे विल सर्टनली हेल्प यू. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन.